उदयपुर के झील के पास पहाड़ है। पहाड़ के नीचे झील के वहाँ पर दो कुत्ते रहते थे। एक का नाम पिल्लू है, एक का नाम कालू है। उसके बहुत अच्छी दोस्ती थी, मिलजुल के शिकार करते थे। उसने सोचा कि चलो कुछ शिकार करेंगे पहाड़ के उस तरफ जंगल में। तो दोनों चल पड़े। चलते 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 थक गए हैं। एक जगह पानी देख के रुक गए हैं। वहाँ पर गाय और बतखों दोनों ने पानी नहीं पीने दिया, तो वहाँ से भी चल पड़े आगे। वहाँ से आगे निकल पड़े हैं दोनों कुत्ते, और वहाँ पर खरगोश भी पानी पीने के लिए आ गया। वो भी चल पड़ा आगे। तो खरगोश को देख रहे थे दोनों कुत्तों के, मिल गए हमें शिकार। खरगोश भी जंगल की तरफ निकल पड़ता है। आगे जाकर खरगोश चलने लगता है। अपना पेट गुजारा कर रहा था और पीछे पीछे वो कुत्ते भी आ रहे थे। खरगोश की निगरानी रख रहे किस तरफ जा रहे हैं खरगोश। उस तरफ भाग गया खरगोश और कुत्ते देखते रह गए। कुत्ते पीछे पीछे आ रहे थे, लेकिन खरगोश आगे भाग गए और कुत्ते पीछे पीछे दौड़ रहे हैं। दोनों ने अथाह दौड़ लगाई, पीछे पीछे भागते जा रहे हैं। खरगोश को कोई अता न पता नहीं मिला। खरगोश दोनों दौड़ रहे हैं। अभी क्या करे, खरगोश किस तरफ भागा है। चलो चलो दौड़ दौड़ के अभी थक गए हैं, थोड़ी देर बैठ जाओ, यहाँ विश्राम कर लो। इधर ही आ गया खरगोश। अरे वो रहा खरगोश तो वहाँ पे चल रहा है। चलो चलो उस खरगोश के पीछे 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 दबाओ उसका। अरे खरगोश भैया रुक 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 रुक। खरगोश भाग गया वहाँ से जंगल की तरफ, और पीछे पीछे कुत्ते आ रहे हैं। कुत्ते पीछे पीछे दौड़ दौड़ के थक गए हैं, और खरगोश आगे आगे भागने में मयूर है। और फिर रुक गया है। खरगोश आराम से चल रहे हैं, कुत्ता पीछे पीछे आ रहे हैं दौड़ लगाते लगाते। कुत्ते के सांसें भर गई है, अभी वो कुत्ते पीछे पीछे आ ही गए हैं। रुक रुक खरगोश, तुझे मजा चखाते हैं। खरगोश देख रहे हैं उसके सामने और हंस रहे हैं। क्या कर लोगे तुम। खरगोश बहुत चालाक था, बोला कि हम आगे निकलने। कुत्ता बहुत चालाक है, पीछे पीछे चुपके से आ रहे हैं कुत्ते, और कुत्ते ने पीछा दबा लिया खरगोश को। खरगोश फिर वहाँ से भाग गया हो आगे। कुत्ते रुक गए हैं। अरे यार क्या करें, पिल्लू इधर चले हैं, इधर से चलते हैं तो वो पास में पड़ जाएगा। इसी रास्ते से चलते हैं। और पिल्लू ने और कालू ने दौड़ लगा ली है, पीछे पीछे भाग गए हैं दोनों। वो खरगोश के आमने सामने हो गए हैं, और खरगोश को वहाँ पर पकड़ ही लिया। खरगोश के पीछे पीछे दौड़ लगा रहे हैं कालू और पिल्लू। कालू कालू तुम पकड़ यार, मैं तो थक गया हूँ। खरगोश तो बहुत ज़्यादा भागने में बहुत माहिर है यार खरगोश तुम। और खरगोश भैया रुक गया, थक गया है खरगोश, धीरे धीरे पड़ गया है। खरगोश की सांसें फूलने लगी है। आखिरकार खरगोश ने पकड़ लिया। खरगोश चालाक था, दोनों को चकमा देकर भाग गया है वहाँ से। दोनों लड़ने में रह गए हैं। अब क्या करें, कालू और पिल्लू दोनों लड़ने लगे। अभी क्या होगा यार, किधर चले। इतनी देर में जंगल में आगे से एक बिल्ला और बिल्ली दोनों जंगल में मंगल करने के लिए आए हैं, क्योंकि हनीमून मनाने के लिए आए हैं। तो अभी इसे जंगल में हनीमून कैसे मनाते हैं। तो दोनों चल चल के थक गए हैं। बिल्ली कहती है, बिल्ला तुम रुक जाओ यार, जरा सा आराम कर ले यहाँ पर। तो वो कहता है, नहीं बाबा चलो रुक जाओ यार, थोड़ी देर आराम कर ले हैं। फिर वहाँ से चलने की तैयारी कर लेते हैं। तो आगे चलते हैं, और फिर वो कहती थोड़ा रोमांचिंग कर लें, थोड़ा यहाँ पे फोटो सेल्फी ले लें यार। फिर मैं तो नहीं, मैं तो आगे जाऊँ, पीछे से कोई जानवर आ रहा है, मैं तो भाग रहा हूँ। बिल्ली आजा जल्दी, बिल्ली भाग भाग जल्दी भाग। वो आ गए हैं बिल्लू और कालू दोनों, अभी तुम्हें खा जाएंगे। तो कालू और बिल्लू दोनों आ गए हैं, और बिल्ली को मार दिया है बेचारी को। वो बिल्ला भाग गए हैं। और ऐसी वीडियो देखने के लिए बच्चों दिल से धन्यवाद। ऐसी वीडियो
अगली वीडियो देखने के लिए मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें और आगे से आगे भेजें। तो बच्चों थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।